नमस्ते। आज हम बात करेंगे सूथ्रो सिरप के बारे में। इस प्रोडक्ट का नाम है सूथ्रो सिरप और ये बना है जीवा रूट्स कंपनी द्वारा। यह एक आयुर्वेदिक प्रोप्राइटरी मेडिसिन है जो खांसी और जुकाम में राहत देने के लिए उपयोग की जाती है। इसमें कई शक्तिशाली जड़ी बूटियां हैं, जैसे वासा पत्र, कंटकारी, गुड़ूची, तुलसी, पिपली, सोंठ। ये सिरप खांसी, जुकाम, एलर्जिक खांसी, अस्थमा और श्वसन संक्रमण में मदद करता है। ये गले को आराम देता है और सांस लेने में राहत पहुंचाता है, ताकि आप महसूस करें बेहतर और रहें एक्टिव। इसका इस्तेमाल डॉक्टर की सलाह से करें। आमतौर पर 10-15 ml दिन में 2-3 बार लिया जाता है। स्टे हेल्दी विद सूत्र।